हेलो दोस्तों, मैं हूँ ज्ञान और आज के इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूँ कि अगर आपको इंस्टाग्राम में इस तरह की प्रॉब्लम आ रही है कि आप इंस्टाग्राम में जो है कोई भी रील्स वीडियो को प्ले कर रहे हो तो उसमें जो है आपको साउंड सुनाई नहीं दे रहा, आवाज़ नहीं आ रही। कोई भी रील्स वीडियो में अगर आपको ऐसी प्रॉब्लम आ रही है तो इस प्रॉब्लम को कैसे पिक्स आउट करेंगे। वीडियो की सॉन्ग की आवाज़ नहीं रही, इस प्रॉब्लम को पिक्स आउट करने के लिए क्या करना है, वीडियो में एंड तक बने रहे। वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब कर देना और बेल आइकन को प्रेस कर देना। इसके लिए क्या करना है, सबसे पहले आपको जो है इंस्टाग्राम के अंदर जाना है। यहाँ पर जाकर आपको क्या करना है, सबसे पहले रील सेक्शन में जाइए। एंड रील सेक्शन में जैसे चले जाएंगे, जाने के बाद आपको करना है कि अपने जो मोबाइल इसकी जो वॉल्यूम बटन है उसको प्रेस करना है। तो आपका जो मीडिया वाला जो है ये बिल्कुल जो है कम नहीं होना चाहिए। अगर ये साइलेंट मोड में इस तरह से हो रहा हो तो भी आपको प्रॉब्लम आ रही है। एंड बाकी सारों को आप यहाँ से ऑन रखें। इसके बाद में भी अगर आपको प्रॉब्लम आ रही है तो आपको करना है, मोबाइल की सेटिंग में जाना है। एक बार सबको फुल करने के बाद फिर आपको करना है, थ्री लाइन में क्लिक करेंगे। थ्री लाइन में क्लिक करने के बाद नीचे स्क्रॉल करेंगे और यहाँ पर आएंगे हेल्प में। जो प्रॉब्लम आ रही है उसका स्क्रीनशॉट लीजिए, रिपोर्ट ए प्रॉब्लम पर क्लिक करिए। रिपोर्ट ए प्रॉब्लम पर क्लिक करके इंक्लूड एंड कंटिन्यू। और स्क्रीनशॉट अगर पहले से ले लिया है तो अपलोड कर सकते हैं, नहीं लिया है तो स्क्रीनशॉट पर क्लिक करके वहाँ से वापस जाके ले सकते हैं आप। एंड यहाँ पर आपको क्या लिखना है, यहाँ पर आपको लिखना है रेस्पेक्टेड इंस्टाग्राम टीम, आई कैन नॉट हियर एनी रील्स इन माई इंस्टाग्राम अकाउंट, प्लीज़ फिक्स दिस प्रॉब्लम, माई इंस्टाग्राम आई डी यूजर नेम। तो अपनी इंस्टाग्राम आईडी का आपको यूजर नेम यहाँ पर डाल देना है बिल्कुल सही से और सेंड कर देंगे। सेंड करने के बाद आपको जो है क्या करना है, अपनी इंस्टाग्राम आईडी जिसको एक बार लॉग आउट करके अगेन लॉग इन करना है। एंड अपनी आईडी को अपनी जो इंस्टाग्राम एप्लीकेशन है उसको अपडेट कर लेना है प्ले स्टोर से जाके। एंड इसके बाद में जो आपको प्रॉब्लम आ रही है फिक्स हो जाएगी और आप जो है जो इंस्टाग्राम में रील्स देख रहे हो उसमें आवाज़ नहीं आ रही वो ठीक हो जाएगी और आपको आवाज़ आने लग जाएगी। तो इस तरह से आप अपनी प्रॉब्लम को फिक्स आउट कर सकते हैं। तो अगर वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब कर देना और बेल आइकन को प्रेस कर देना। थैंक यू वॉचिंग इन दिस video।